સુરતના પાંડેસરા વિસ્તારના બાટલીબોય વિસ્તારની ઘટના સામે આવી છે ટેબલ ફેનમાં કરંટ લાગતા પચ્ચીસ વર્ષે યુવકનું મોત નીપજ્યું યુવકે ઘરે ટેબલ ફેન શરૂ કરતાં તેને કરંટ લાગ્યો હતો તાત્કાલિક સારવાર માટે સિવિલ હોસ્પિટલમાં ખસેડાતા ડોક્ટરે તેને મૃત જાહેર કર્યો છે મૃતકનું નામ બબલુ હતું અને તે સલૂન ચલાવતો હતો क्या घटना हुई थी मृतक का नाम क्या है और किस तरह का नाम बबलू है उस सैलून का दुकान क्या था और हम दोनों एकी रूम पे रहता था मैं नाइट पाल करके आई सोया था और खाना खाने के लिए साढ़े एक बजे आया तो खाना खाने के लिए बैठा छोटा वाला टेबल फैन था वो चालू करके बैठा है उस तो फैन में उसको करंट लग गया मैंने सोया था करंट लगने का कितना टाइम का बाद होगा तो जब गिरा तब तो आबाद आया तो मैं उठ के देखा तो करंट लग गया है फैन भी चलता था वो भी नीचे गिर गया है मैं तुरंत बंद करके फैन बंद करके उसको बुलाया बबुल बबुल वो कुछ सुनाई नहीं दे रहा है हाल उसका सांस थोड़ा जोर से जा रहा था मैंने फिर अपना दूसरा छोटा भाई को बुलाया मैं बोला उसको करंट लग गया इसको बुला के तुरंत मेडिकल लेगा तो एक ऑटो को बुलाया था लेकिन तब तो कंडीशन बहुत खराब था बोला एम्बुलेंस में लेना पड़ेगा तो एम्बुलेंस में से बिल लेके आएगा कितने साल की उम्र वो छब्बीस साल का था सूरत में इनका कौन कौन रहता है उसका जीजाजी रहता है उसका पापा था वो गाँव चला गया है तो कौन सी जगह पे करंट लगा है और बाकुली भाई का सामने न्यूज छोड़ा अरविंद राठौड़ जी टीवी न्यूज सूरत